أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعد وعلى كل من صحبه وتبعه بإحسان بعد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم محترم ناظرين وسامعين dear viewers and listeners السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے ساتھ آپ کا میزبان محمد سہیل رضا امجدی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ ناظرین و سامعین آپ جانتے ہیں کہ ہم پروگرام کا آغاز قرآن و حدیث کی روشنی میں کیا کرتے ہیں۔ آج ہم جہاں ناظرین عدل و انصاف کی بات کرتے ہیں، جہاں رعایا کی خبر گیری کی بات کرتے ہیں، جہاں اپنی ذات کو چھوڑ کر اپنی رعایا کا خیال رکھنے کی بات کرتے ہیں، تو ہمارے پاس ناظرین ضروری واقعات موجود ہیں۔ سیدنا صدیق اکبر کے حوالے سے، حضرت فاروق اعظم کے حوالے سے، حضرت عثمان غنی مولا علی المرتضی رضی اللہ تعالی عنہما کے حوالے سے، لیکن ناظرین انہی کی اتباع میں ایک نام ہمیں ملتا ہے، سعید بن عامر رضی اللہ تعالی عنہ، صحابی رسول اور ناظرین انتہائی خدا ترس، متقی، پرہیزگار اور ناظرین اپنی یوں سمجھ لیں کہ اللہ کی یاد میں گم رہنے والے ہیں۔ جب فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ نے انہیں بلایا اور کہا کہ میں تمہیں فلاں صوبے کا، فلاں جگہ کا گورنر بنانا چاہتا ہوں، آپ نے صاف انکار کیا۔ ذرا غور کیجئے کہ آج ہم ناظرین ڈیزگنیشنز کے چکر میں رہتے ہیں، منصب مل جائے، منصب مل جائے، اپنے آپ کو سب سے زیادہ اہل ثابت کرنے کی کوششوں میں لگے رہتے ہیں، چاہے وہ دوسروں کی گردنیں پھلانگنے کا معاملہ کیوں نہ ہو، ہم دریغ نہیں کرتے۔ لیکن یہ کیسے لوگ تھے، یہ کیسے لوگ تھے، مفقود ہیں ایسے لوگ کہ فرمایا کہ مجھے نہیں کرنا۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے جواباً فرمایا کہ مجھے تم نے یہاں پر مقرر کیا ہے اور آج خود بھاگ رہے ہو۔ اور فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نظر جانتی تھی کہ یہ واقعی اہل ہیں، تو بہت زیادہ کوشش کی، بالآخر گورنر بنا دیے گئے۔ اب ناظرین ذرا تصور کیجئے کہ کون سے لوگ تھے، یہ کس زمین کے لوگ تھے، یہ کس جہاں کے لوگ تھے۔ ہم مثال پیش کر رہے ہیں نا، تو ایک مرتبہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس مال غنیمت آیا، تو آپ نے تمام صوبوں کے گورنرز کو ناظرین خط لکھا، لیٹر لکھا کہ غریبوں سے آگاہ کیا جائے کہ کون کون غریب ہیں، غریبوں کی لسٹ مجھے بھیجی جائے۔ ناظرین جب سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صوبے کی لسٹ گئی، تو اس میں سر فہرست سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام تھا کہ یہ سب سے زیادہ غریب ہیں۔ اللہ اکبر، ناظرین و سامعین، صوبے کا گورنر اور سب سے زیادہ غریب۔ اچھا پھر یہ ایک مرتبہ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس صوبے کا دورہ فرمایا اور وہاں کے لوگوں سے پوچھ گچھ فرمائی۔ اب ہوا یہ کہ ایک مرتبہ نماز کے بعد آپ نے لوگوں کو جمع کیا اور فرمایا کہ یہ بتاؤ کہ یہ سعید بن عامر گورنر ہے، کیونکہ آپ بڑی سختی فرماتے تھے، ذرا کوئی بات ہوتی معطل فرما دیتے۔ تو کہا کہ کوئی ان کے بارے میں سوال، کوئی ان کی شکایت۔ تو لوگوں نے ناظرین کچھ شکایات کی۔ ایک شکایت یہ تھی کہ یہ دن میں ہماری خبر گیری کرتے ہیں، یہ رات میں نظر نہیں آتے ہیں۔ ایک شکایت یہ تھی کہ ہفتے میں ایک دن ہوتا ہے تو یہ اس دن نہیں ملتے۔ اور پھر ناظرین ایک شکایت یہ کی کہ صبح پہلے یہ فجر کے بعد موجود ہوا کرتے تھے، اب اشراق چاش کے بعد آتے ہیں۔ اور چوتھی شکایت یہ کی کہ اچانک پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، ان کو رونا شروع کر دیتے ہیں۔ فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سعید بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے گورنر سے فرمایا کہ اس کا
जो है वो जवाब दो। अब नाज़रीन जवाब क्या दिया? अल्लाह अकबर। कहा कि एक दिन में नहीं आता, हफ्ते में एक दिन नहीं आता। तो फरमाया कि उसकी वजह यह है कि मेरे पास जो जोड़ा होता है मैं इस्तेमाल करता हूँ और हफ्ते में एक दिन उसे धोता हूँ और एक चादर लपेट कर या कोई चीज़ लपेट कर अपने घर में मौजूद होता हूँ, इसलिए मैं लोगों के सामने नहीं आ सकता। ये गुरबत का आलम है नाज़रीन। ये वो फारूक आज़म के गवर्नर हैं कि 22 लाख मुरब्बा मील से ज़्यादा जिनकी हुकुमरानी भी गवर्नर भी कैसे हैं। और कहा कि रात में नहीं आते, दिन में आते हैं। कहा कि ये अल्लाह ताला का मेरा राज है, इसे मत खोलिए, कहा नहीं बताना तो होगा। तो फरमाया कि दिन लोगों के मसाइल हल करने के लिए हैं, दिन मखलूक खुदा के लिए वक्फ किया है और रात अपने रब ताला की बारगाह में वक्फ की है, इसलिए मैं नहीं आता। अचानक रोना क्यों शुरू कर देते हैं? कहा कि मुझे ये खौफ होता है कि मुझे आपने ये जो है वो मनसब दिया है, कहीं ऐसा ना हो कि रोज़े क़यामत मुझसे सवाल हो और मैं इसमें फंस जाऊँ। अल्लाह ताला के खौफ से रोता हूँ, कपकपाहट तारी हो जाती है। इशराक चाश के वक्त उसके बाद क्यों आते हैं, फजर के बाद क्यों नहीं होते? कहा कि इसलिए कि कुछ दिनों से मेरी बीवी बीमार है, मैं उसकी तीमारदारी करता हूँ, सुबह उठकर घर का काम करता हूँ, फजर के बाद आटा गूंथता हूँ, सारे काम से फरागत हासिल करके और फिर लोगों के पास आता हूँ उनके मसाइल हल करने के लिए। नाज़रीन, ये थे हमारे असलाफ, ये थे हमारे गवर्नर, ये थे हमारे बड़े। अगर इनकी इत्तिबा में अगर आज के हुकुमरान चले ना, तो नाज़रीन व सामईन फिर ये कुछ भी ना हो, फिर अल्लाह तबारक व तआला सारे मामलात हमारे ठीक फरमा दे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इनके ग़ुलामों में से कोई हुकुमरान नसीब फरमाए। चलते हैं आज के सबक की जानिब। हमारा जो आज का सबक है सूरह रात आयत नंबर 17, इसका सेकंड पोर्शन आज के सबक में शामिल है। फॉर्मेट के मुताबिक पढ़ेंगे, बावजू हो जाएं, स्क्रीन के सामने मौजूद हैं। कलाम पाक को साथ रखें, आज का सबक निकालें, अपने पास नोटबुक ज़रूर रखें, कोई भी इंपॉर्टेंट बात हो नोट ज़रूर फरमा लीजिए। आपको लिए चलते हैं आज के इस प्रोग्राम के फर्स्ट सेगमेंट की जानिब। लुगतुल कुरान, ये हमारे इस प्रोग्राम का पहला सेगमेंट है। आइए तावुस तस्मिया पढ़ते हुए आज के सबक को शुरू करते हैं। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله इसे मिसलू हूँ पढ़ेंगे, वफ की सूरत में मिसलू पढ़ेंगे। तो वफ के मतलब कि शॉर्ट फॉर्म है, जिसका माना ये कि यहाँ रुकना बेहतर है। कितने कलिमात हैं? वाओ एक कलमा, मिन दूसरा, मा तीसरा, असल में ही मिन मा, तो मिन दूसरा, मा तीसरा, युकीदूना चौथा, अला पाँचवा, ही छठा, फी सातवां, अन्नारी आठवां, इब्तिगा नवा, हिलियतिन दसवां, औ ग्यारहवा, मताइन बारहवा, जबदन तेरहवा, मिसलू चौदहवा। कुल यहाँ 14 कलिमात हैं। हर कलमे को अलहदा फिर मिलाकर पढ़ते हैं, मुलायसा फरमाएं। वा मिन मा, मिन मिनून साकिन है, इसे माँ की मीम के साथ मिलाएंगे, मीम की आवाज़ को गुनने के साथ अदा करेंगे। यहाँ यन बलून का जो कायदा है वो अप्लाई किया जाएगा, तो मिन माँ नहीं बल्कि मिम माँ। वा मिम मा यू कैदूना, असल में अलाह ही के साथ इस्तेमाल हुआ, अलही पढ़ा गया, मिलाकर पढ़ेंगे अलही। फ़ी अन्नारी, नाज़िन यहाँ पर फ़ा के नीचे ज़ेरे, इसे अन्नारी की नून के साथ मिलाएंगे, नून की आवाज़ को गुनने के साथ अदा करेंगे। और यहाँ पर नून हरफ शमसी, हरफ शमसी वो हरफ के जिस पर अलिफ लाम हो लेकिन लाम को पढ़ाना जाए, तो इसे फिल नारी नहीं, फिन नारी। अब इब ते गा आ, नारी में रॉ के नीचे ज़ेरे, इसे बारीक करके पढ़ेंगे और रॉ के नीचे ज़ेर को इब ते गा आ की बा के साथ मिलाएंगे। और बा चूँकि साकिन हरफ कलकला है, तो इसकी अदायगी में नाज़रीन यूँ समझ लें कि आवाज़ लौटती हुई महसूस होनी चाहिए। जैसे मिसाल के तौर पर फिन नारिब नहीं, फिन नारिब। ते गा, यहाँ गैन पर ज़बर, ऊपर मद की अलामत, मद मुतसिल, मद वाजिब भी कहते हैं, मद लाजिम भी कहते हैं। मिनिमम इसको 4 अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ना ज़रूरी है, ज़्यादा से ज़्यादा 6 अलिफ की मिकदार खींच कर पढ़ सकते हैं। फिन नारिब ते गा हिलियतिन
او متاع زبد مثله. زبد میں دال پر دو پیش کی تنوین ہے, اسے میم کے ساتھ ملائیں گے, میم کی آواز کو غننے کے ساتھ ادا کریں گے. یہاں پر بھی یہ بنوں کا قاعدہ اپلائی کیا جائے گا, متاع زبد مثله. یہاں وقف پڑھیں گے تو مثلو پڑھیں گے. چلتے ہیں کلمات کی لغت اور گرامر کے اعتبار سے تحقیق و ترجمے کی جانب. سب سے پہلے آج کا سبق ہم لکھیں گے, پھر اس میں جو کلمات ہیں ان میں اسماء افعال حروف کون سے ہیں ان کی ناظرین جو ہے وہ نشاندہی بھی کی جائے گی, تحقیق و ترجمہ بھی اس کریں گے قرآن اور اردو کے حوالے سے کہ وہ کلمات جو عام طور پر آپ قرآن میں پڑھتے ہیں اردو میں بھی یوز کی جاتے ہیں ان کی بھی نشاندہی ہوگی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ومما یوقدون علیہ فی النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. اعراب لگاتے ہیں ومما يوقدون عليه في النار ابتغاء حلية او متاع زبد مثله. چلیے جی ناظرین, یہ آج کا سبق ہے, ہم اعراب بھی لگا چکے ہیں, انشاءاللہ مزید موقع ہم کو آگے بڑھاتے ہیں, لیکن ہمیں جانا ہے بریک کی جانب, کہیں جائے گا مت, ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین, چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب. اور یہاں پر آپ ملاحظہ فرمائیں ناظرین کہ آج کا سبق, آج کی جو آیت کریمہ کا حصہ ہے ہم لکھ چکے ہیں, اور اس میں سب سے پہلے ہم چلتے ہیں اسماء کی جانب کہ یہاں پر اسماء کون کون سے ہیں, کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا اسم ہے ماں, پہلا اسم ہے ماں, اور دوسرا اسم ہے ہی ضمیر, تیسرا اسم ہے النار, چوتھا ابتغاء, پانچواں حلیتن, چھٹا متاعن, ساتواں زبدن, اور آٹھواں مثلو. تو ناظرین یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں, اور ہو ضمیر چونکہ پہلے ضمیر گزر چکی ہے تو یہاں نمبر دو لگائیں گے. تو کل ملا کر آٹھ اسماء موجود ہیں. کون کون سے؟ پہلا ماں, دوسرا ہی اور ہو ضمیر, ہم اسے ایک ہی جگہ لکھ لیتے ہیں, اور تیسرا ہم دیکھتے ہیں النار, اچھا جی چوتھا ابتغاء, اور پانچواں حلیتن, اچھا جی چھٹا ہے متاعن, اور ساتواں ہے زبدن, اور آٹھواں ہے مثلو. اچھا جی ناظرین یہاں پر آپ دیکھیں کہ یہ آٹھ اسماء ہیں, اور افعال کتنے ہیں؟ مجھے فعل یہاں پر ایک ہی نظر آ رہا ہے, وہ ہے یوقدونا, وہ ہے یوقدونا, ایک فعل ہے جسے ہم یہاں لکھ لیتے ہیں یوقدونا. اور اب ہم دیکھتے ہیں حروف کتنے ہیں, کون کون سے ہیں. تو پہلا حرف یہاں پر آپ دیکھیں واو, اچھا جی دوسرا ہے من, ہم آپ کو پہلے بتا چکے ہیں کہ اصل میں ہے من ماں, اصل یہ ہے من ماں. اور اس کے بعد ناظرین تیسرا جو حرف ہے وہ ہے علا, تیسرا ہے علا, چوتھا ہے فی, تو اور پانچواں ہے او. کل یہاں پر پانچ حروف ہیں, پہلا واو,
दूसरा मिन, तीसरा अला, चौथा फी और पांचवा औ। आठ असमा, एक फेल, आठ और एक नौ, पांच हरूफ, कुल मिलाकर 14 कलिमात मौजूद हैं। कुल मिलाकर नाज़रीन 14 कलिमात हैं। पहला है मा, असमा की तरफ चलते हैं। पहला है माँ। नाज़रीन ये माँ इसमें मौसूल है। मौसूल का माना होता है मिला हुआ होना, चूँकि ये अपने माँ कबल और माँ बाद से इसका लिंक होता है, रब्त होता है, मिला हुआ होता है, इसीलिए इसको जो है मौसूल कहते हैं। और ये आम तौर पर गैर ज़बील उकूल के लिए इस्तेमाल होता है। इसका माना जो जिस जिसे इन में से कोई माना भी कर सकते हैं। हु वाहिद मुज़क्कर गायब की ज़मीर है। वाहिद मुज़क्कर गायब की ज़मीर मुत्तसिल हो तो हु की शक्ल में, बाज़ुकात ही की शक्ल में, मुनफसिल हो तो हुआ की शक्ल में। जब हम कहते हैं हु तो पेश उल्टा पेश दोनों मुराद हो सकते हैं। जब हम कहते हैं ही तो जेर खड़ी जेर दोनों मुराद हो सकते हैं। तो हुआ हु यही इसका माना होगा, वो उस इस। नार कहते हैं आग को, नीरान इसकी जमा है। नार आग, नीरान बहुत सी आग। तो नाज़रीन नार जो है हम उर्दू में भी इस्तेमाल करते हैं। हम कहते हैं ना मौला हमें नार जहन्नम से महफूज फरमा, और दुआ करनी भी चाहिए। इब्तिगा का माना होता है चाहना, ये मस्तर है। इब्तिगा मस्तर है, इसका माना है चाहना या चाहते हुए या चाहना, दोनों में से कोई माना भी कर सकते हैं। हिलयतिन, हिलयतिन कहते हैं जेवरात को। हिलयतिन इसका माना है जेवरात या जेवर। फिर इसके बाद मताइन, मता का माना होता है सामान। अम्तियाह इसकी जमा है बहुत सा सामान। हम कहते हैं मताए दुनिया, मताए दुनिया, मता का माना होता है सामान। ये भी आमतौर पर हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। जबदुन कहते हैं झाग को। जबदुन कहते हैं झाग, जो पानी की झाग या किसी चीज़ की झाग होती है उसे जबद कहते हैं। मिसल का माना मिसल ही होता है नाज़रीन। और इसके बाद हम चलते हैं अफ़ाल की जानिब। युक़िदूना, युक़िदूना फ़िल मुज़ारे मारूफ़, सीगा जमा मुज़क्कर गायब, इसका माना है जो दहकाते हैं या जो दहकाएंगे। और यहाँ पर माना होगा जो दहकाते हैं, यानी आग को जिस तरह दहकाते हैं ना, तो ये मुराद है जो वो दहकाते हैं। फिर इसके बाद चलते हैं हरूफ़ की जानिब। वाव का माना और है, मिन का माना है से, और आमतौर पर मिनवान हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। ये उस वक्त हम यूज़ करते हैं जब कोई हमारे सामने ऐसा वाक्या बयान करे जो हमें शुरू से लेकर आखिर तक मालूम हो। तो आमतौर पर अंग्रेज़ी में इसे ए टू जी कहते हैं, और हम वैसे कहते हैं मिनवान, यार ये मुझे मालूम है, यानी शुरू से लेकर आखिर तक मुझे मालूम है। बहुत से लोग इसको मनवान कहते हैं, तो मनवान नहीं होता, मिनवान। फिर इसके बाद अला, इस्तेला बुलंदी के लिए आता है, इसका माना पर या ऊपर, दोनों में से कोई माना भी कर सकते हैं। फ़ी ज़र्फ़ के लिए आता है, इसका माना होता है मैं। औ जो है इसका माना होता है, हम कहते हैं ना कि ये काम कर लीजिए या ये काम कर लीजिए, तो ये इसका माना है या, ऑप्शन के लिए इस्तेमाल होता है। नाज़रीन व सामईन, 14 कलिमात में से कुल 3 कलिमात हैं जो बिलउमूम हम उर्दू में इस्तेमाल करते हैं। वो कौन कौन से हैं तो ज़रा हम आपको बता दें। नंबर 1 नार, नंबर 2 मता, नंबर 3 मिन में मिनवान। आइए हरूफ़ को आपस में मिलाकर कलिमा, कलिमात को आपस में मिलाकर जुमला कलाम याद कैसे बना करते हैं मुलाजा फरमाएं। वाव ज़बर वा, मीम मीम ज़ेर मीम, मीम अलिफ ज़बर मा व मिम्मा, या वाव पेश यू, क़ाफ ज़ेर क़ी, दाल वाव पेश दू, नून ज़बर ना, यू क़िदूना, ऐन ज़बर आ, लाम या ज़बर लई, हाज़िर ही, अलैही, फ़ा नून ज़ेर फ़िन, नून अलिफ ज़बर ना, रा बा ज़ेर रिब, फ़िन ना रिब, ताज़े ती, ग़ैन अलिफ ज़बर गा, हमज़ा ज़बर आ, फ़िन ना रिब ती गा, हा लाम ज़ेर हिल, या ज़बर या, ता दो ज़े तिन, हिल या तिन, हमज़ा वाव ज़बर औ, मीम ज़बर मा, ता अलिफ ज़बर ता, ऐन दो ज़ेर इन, औ मता इन, ज़ा ज़बर ज़ा, बा ज़बर बा, दाल मीम दो पेश दुम, ज़ब दुम, मीम सा ज़ेर मिस, लाम पेश लू, हा उल्टा पेश हु, ज़ब दुम मिसलूहू, यहाँ वक्फ करेंगे तो ज़ब दुम मिसलूह पढ़ा जाएगा। आइए नाज़रीन चलते हैं तिलावत की जानिब। सबसे पहले हम तिलावत करेंगे तरतील के साथ, समाअत फरमाइए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن
في النار ابتغاء حلية أو متاع زبد مثله. اب ہم پڑھیں گے ناسین حدر کے ساتھ جیسے نماز تراویح میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ مِثْلُهُ. اب ہم پڑھیں گے تدبیر کے ساتھ جس طرح فرض نمازوں میں آپ سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں. وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ مِثْلُهُ. آمنت باللہ صدق اللہ العظیم. تلاوت کے مکمل ہونے کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا فرسٹ سیگمنٹ کمپلیٹ ہوا. چلتے ہیں سیکنڈ سیگمنٹ کی جانب. تفہیم القرآن یہ ہمارے اس پروگرام کا سیکنڈ سیگمنٹ ہے. سب سے پہلے آپ کو لیے چلتے ہیں حرف بہ حرف لفظ بہ لفظ ترجمے کی جانب. وا اور من سے ما جو. یو قیدونا وہ دہکاتے ہیں علا پر ہی جس. فی میں اناری آگ. ابتغاء چاہتے ہوئے. حلیتن زیور او یا متاعن سامان. زبدن جھاگ. مثلو مثل ہو اس کے. ناظرین یہ حرف بہ حرف لفظ بہ لفظ ترجمہ ہے. اب آپ کو ہم لے کر چلتے ہیں آسان فہم با محاورہ ترجمے کی جانب. وَمِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ مِثْلُهُ. اور جس دھات کو زیور یا کسی اور چیز کی شکل میں ڈالنے کے لیے آگ میں پگھلاتے ہیں اس میں بھی ایسے ہی جھاگ بنتے ہیں. ناظرین یہ آسان فہم با محاورہ ترجمہ. اب آئیے چلتے ہیں تفسیر کی جانب. اور تفسیر میں ناظرین ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے تھے آیت نمبر 8. عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال. وہ ہر غیب اور ہر ظاہر کو جاننے والا ہے. سب سے بڑا انتہائی یعنی نہایت بلند ہے. اب ناظرین یہ جو آیت کریمہ ہے اس میں غیب کا لفظ ہے عالم الغیب. تو غیب کسے کہتے ہیں؟ علامہ راغب اصفہانی علیہ رحمہ لکھتے ہیں جب کوئی چیز آنکھوں سے چھپ جائے اس کو غیب اور غائب کہا جاتا ہے. قرآن مجید میں ہے وَتَفَقَّدَ الطَّيْرَ فَقَالَ مَا لِيَ لَا أَرَى الْهُدْهُدَ أَمْ كَانَ مِنَ الْغَائِبِينَ. نمل کی آیت نمبر 20. سلیمان نے پرندوں کی تفتیش کی تو کہا مجھے کیا ہوا کہ میں ہدہد کو نہیں دیکھ رہا، وہ حقیقت میں غائب ہے. ناظرین انشاءاللہ مزید انشاءاللہ عرض کرتے ہیں، لیکن اس سے پہلے ہمیں جانا ہے بریک کی جانب. کہیں جائیے گا مت، ملاقات ہوگی مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین و سامعین. چلتے ہیں آج کے پروگرام کی جانب. اور تفسیر ناظرین آیت نمبر 9 عالم الغیب والشہادت الکبیر المتعال، اس کے ضمن میں ہم غیب کے بارے میں عرض کر رہے تھے. اور غیب کا لفظ ہر اس چیز کے متعلق یوز ہوتا ہے جو انسان کے علم اور اس کے حواس سے غائب ہو. قرآن مجید میں ہے وَمَا مِنْ غَائِبَةٍ فِي السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِلَّا فِي كِتَابٍ مُبِينٍ. سورہ نمل آیت نمبر 75. اور آسمان اور زمین میں جو بھی چھپی ہوئی چیز ہے وہ کتاب مبین لوح محفوظ میں مذکور ہے. غیب اور غائب کا اطلاق لوگوں کے اعتبار سے کیا جاتا ہے، نہ کہ اللہ تعالیٰ کے اعتبار سے، کیونکہ آسمانوں اور زمینوں کا کوئی ذرہ اللہ سے غائب نہیں ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ عالم الغیب والشہادہ، سورہ انعام کی آیت نمبر 73، یعنی جو چیزیں تم سے غائب ہیں اور جو چیزیں تمہارے سامنے حاضر ہیں وہ ان سب کا جاننے والا ہے. اور یؤمنون بالغیب، سورہ بقرہ کی جو آیت نمبر 3 ہے اس میں غیب کا اصطلاحی معنی مراد ہے، اور وہ یہ ہے کہ جو چیز حواس خمسہ اور بداہت عقل سے معلوم نہ ہو وہ غیب ہے. حواس خمسہ آپ جانتے ہیں کہ انسان میں 5 حواس ہیں جنہیں حواس خمسہ کہتے ہیں. مثال کے طور پر قوت لامسہ، چھونے کی قوت، قوت ذائقہ،
चखने की कुव्वत, कुव्वत शामा सूंघने की कुव्वत, कुव्वत बासिरा देखने की कुव्वत, कुव्वत लामिसा छूने की, कुव्वत सामिया सुनने की कुव्वत। तो ये सुनना, सुनने की कुव्वत का होना, देखने की कुव्वत का होना, सूंघने की कुव्वत का होना, चखने की कुव्वत का होना और छूने की कुव्वत का होना, ये पांच हवास कहलाते हैं हवास खमसा। तो फरमाया कि जो हवास खमसा और बदाहत अकल से मालूम ना हो वो गैब है, और गैब का इल्म जो है वो सिर्फ़ अम्बिया अलैहिस्सलाम की खबर देने और उनके बताने से होता है, यानी अल्लाह ताला इनको अता फरमाता है और फिर ये आगे जो बताना होता है वो बताते हैं। इमाम फखरुद्दीन राजी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला को तमाम मौजूदात वाजिबा मुमकिना, मादूमात मुमकिना और हर चीज़ का इल्म है, और नाज़रीन अल्लाह ताला को फरमाए कि गैर मुतनाही चीज़ों का इल्म है और उन गैर मुतनाही चीज़ों में से हर चीज़ का गैर मुतनाही वजूद से इल्म, यानी कोई चीज़ जो चीज़ है वो भी, जो चीज़ नहीं है वो भी, अल्लाह ताला के इल्म से बाहर नहीं है। नाज़रीन इमाम अहमद रज़ा ख़ान फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह लिखते हैं, असल ये है कि किसी इल्म की अल्लाह अज़्ज़ा वजल से तख़सीस और उसकी ज़ात पाक में हसर और उसके गैर से मुतलकन नफ़ी चंद वजह पर है। अव्वल, इल्म का ज़ाती होना कि बज़ाते खुद बे अताए गैर हो, यानी किसी ने अता नहीं किया, अल्लाह ताला का इल्म ज़ाती है। दूसरा, इल्म का जो है वो नहीं किसी आले से या कोई तदबीर या फिक्र नज़र से या इल्तिफात इन्फ़ियाल, इन चीज़ों का अल्लाह रब्बुल आलमीन मोहताज नहीं है। तीसरा, इल्म का सरमदी होना कि अज़लन अबदन है। और चौथा, इल्म का वजूब कि किसी तरह उसका सल्ब मुमकिन नहीं है, यानी ऐसा नहीं कि आज इल्म है कल ख़त्म हो जाएगा। मिसाल के तौर पर हम किसी चीज़ को याद कर लेते हैं, एक दो दिन वो याद रहती है, उसके बाद उस चीज़ का इल्म नहीं होता। एक मसला हमने पढ़ा हुआ होता है, कई लोगों ने पढ़ा हुआ होता है, लेकिन बाज़ औक़ात नाज़रीन जो है वो जब कोई पूछे तो उस वक्त जहन में नहीं होता, लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो इल्म है वो इस तरह नहीं है, वो हमेशा है, अज़लन अबदन है और कभी भी उसका सल्ब जो है वो मुमकिन नहीं है। पाँचवा ये कि इल्म का सिबात और इस्तिमरार, कि कभी किसी वजह से उसमें तगैर, तबद्दुल, फ़र्क, तफावत, इन चीज़ों का इम्कान नहीं होता। छठा, इल्म का अक्सा गायत कमाल पर होना कि मालूम की ज़ात, ज़ातियात, एराज, अहवाल लाजिमा, मुफारिका, ज़ातिया, इजाफिया, माजिया, आतिया, मौजूदा, मुमकिना से कोई ज़र्रा किसी वजह पर मख्फी ना हो सके, अल्लाह ताला से कोई चीज़ मख्फी नहीं। तो नाज़रीन वसामईन, इन छः वजूहात को देखा जाए तो अल्लाह तबारक व ताला का जो इल्म है वो नाज़रीन ख़ास और उसके गैर से कतअन मुतलकन मनफी, यानी किसी को किसी ज़र्रे का ऐसा इल्म जो इन छः वजूहात में से एक वजह भी रखता हो, हासिल होना मुमकिन नहीं, अल्लाह ताला के सिवा किसी और के लिए ये मुमकिन ही नहीं है। ठीक है ना, तो ये बात अपने जहन में रखें। नाज़रीन वसामईन, यहाँ पर मैं आपकी खिदमत में आखिर में ये भी अर्ज़ करूँगा कि ख़ास तौर पर इस वक्त जो हालात चल रहे हैं, और ज़ाहिर है कि एक मुल्क पाकिस्तान पर जिस तरीके से एक आफत आई हुई है सैलाब की सूरत में, बारिशें बहुत ज़्यादा हुई हैं और हर जगह पर एक यानी बारिश बंद होने के बावजूद भी आप देखें कि इस वक्त सैलाब जो है वो कई मकामात से अभी तक हटा नहीं है, पानी नहीं हटा, और कई जो डैम्स हैं उनमें कट लगाए जा रहे हैं कि किसी तरीके से ये पानी यहाँ से चला जाए। लेकिन नाज़रीन, इस वक्त आप देखें कि यानी इस वक्त मुल्क पाकिस्तान में रहने वाले जो हमारे भाई हैं, हमारी माएँ बहनें हैं, हमारे बच्चे हैं, इस वक्त बड़ी आफात में हैं, बड़ी मुश्किल में हैं, और इन मुश्किलात से कैसे निकला जाएगा? ऐसा तो नहीं है ना कि वो खुद ब खुद इन मुश्किलात से निकल आएंगे। अच्छा जी, कोई ये कहे कि मैं दुआ करता हूँ, मेरी दुआ से ये निकल आएंगे, ऐसा भी नहीं है। तो जाहिर है कि हमें दुआ तो करनी है, लेकिन साथ साथ में हमें दवा भी करनी है। और इस वक्त याद रखें कि अल्लाह तबारक व ताला देकर भी आजमाता है और लेकर भी आजमाता है, बाकायदा इसका कुरान करीम में मौजूद है। तो उनसे लेकर आजमाया,
हमें देकर आजमाया, उनसे लेकर आजमाया कि वो सब्र इस्तिकामत सब्र करते हैं, इस्तिकामत इख्तियार करते हैं, हमें देकर इस तरीके से आजमाया कि हम अल्लाह की राह में खर्च करते हैं या नहीं करते। और यही नाज़रीन हमारा इम्तिहान है कि उसने आज हमें आसूदा हाल रखा, आज अपने खुशियों में नेमतों में रखा, तो हमारा फ़र्ज़ ये बनता है जब हमारे पास है तो हम अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इन बेघरों की बेअसबाबों की हम इनकी मदद करें, जिनके पास ग़िज़ाएँ नहीं, जिनके पास घर नहीं, जिनके पास कोई आसरा नहीं, जो इस वक्त खुले आसमान तले मौजूद हैं, कोई पूछने वाला नहीं। तो नाज़रीन व सामईन, बहैसियत मुसलमान, बहैसियत इंसान, ये हमारा फ़र्ज़ बनता है कि हम किसी न किसी तरीके से उनकी मदद करें। आप चाहे आपके पास कम है तो आप नाज़रीन जितना कम है, जितना कर सकते हैं, कम अज़ कम कर सकते हैं मिनिमम, आप वो तो करें। हुज़ूर नबी करीम अलैहि सलाम ने फरमाया कि एक दिरहम एक लाख दिरहम से बढ़ गया। अर्ज़ की या रसूलल्लाह कैसे? फरमाया किसी के पास लाखों थे या करोड़ों थे, उसने लाख दे दिए तो ज़ाहिर है कि वो भी बहुत अच्छी बात है, लेकिन किसी के पास दो दिरहम थे, एक दिरहम उसने अपने लिए रखा, एक दिरहम अल्लाह की राह में दे दिया, तो फरमाया कि ये दिरहम लाख दिरहम से बढ़ गया। तो कोई ये ना सोचे कि मेरे कम कुछ कम करने से, कम मदद करने से क्या होगा, नहीं नहीं, इसकी अल्लाह ताला के नज़दीक बड़ी अहमियत है। और जिसके पास कुछ भी ना हो तो वो कम अज़ कम इतना कर सकता है, दुआ करें, उनके लिए अच्छे जज्बात रखें, और कोई ऐसा शख्स जो मदद करने के काबिल है उसे मशवरा दे सकता है, कुछ ना कुछ अपने तई काम कर सकता है, तो वो भी सवाब का हकदार कहलाएगा। हुज़ूर नबी करीम अलैहि सलातो सलाम ने फरमाया कि तीन लोगों को सवाब पहुँचता है, एक वो यानी घर का सरबरा कि जिसने देने का इरादा किया, दूसरा वो जो उसकी जोजा है जिसने पकाया, तीसरा वो जो खादिम है जो गरीब को पहुंचा कर आया। तो ये तीनों सवाब के हकदार हैं और इसमें कोई कमी नहीं की जाएगी। तो आइए नाज़रीन, एहसास इस वक्त एहसास कर रहा है और ख्वाजा गरीब नवाज ट्रस्ट नाज़रीन पूरी कोशिशें कर रहा है, तो वो तो कर रहे हैं लेकिन हमें उनके साथ मिल जाना चाहिए, हमें उनके साथ मिलकर इस हक को, इस फ़र्ज को अदा करना है। तो आइए नाज़रीन, जितना हो सके इनके साथ तआवुन कीजिए और अल्लाह ताला की बारगाह में सवाब का, सवाब के हकदार बन जाइए। नाज़रीन व सामईन, इसके साथ ही हमारे इस प्रोग्राम का सेकंड सेगमेंट कंप्लीट हुआ, चलते हैं थर्ड और लास्ट सेगमेंट की जानिब। ये सेगमेंट आपका सेगमेंट है, दुनिया भर से हमें कॉल्स कर सकते हैं, स्क्रीन पर नंबर डिस्प्ले हैं, आपका ताल्लुक पाकिस्तान, पाकिस्तान से बाहर दुनिया के किसी खत्ते किसी मुल्क से हो, उठाइए अपने फ़ोन, डायल कीजिए नंबर को, ज्वाइन कीजिए हमारे इस प्रोग्राम को। देखते हैं इस वक्त लाइन पर हमारे साथ कौन है। अस्सलाम वालेकुम। وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی سب کو ترجمہ سنائیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ومما یوقدون علیہ فی النار ابتغاء حلیات او متاع زبد مثل جزاک اللہ خیر السلام علیکم अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। सलाम रहमतुल्लाह जी, कहाँ से? साहिबान जी, सुनाइए। وَمِمَّا يُوْكِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ مِثْلُ उसका तर्जमा नहीं सुनाऊंगे, हमारे लाइक में है। चलिए जज़ाकअल्लाह खैर, अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम, मेरी आवाज़ आप तक पहुँच रही है? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مما يوقنون एक मिनट, आप कहाँ से हैं? मैं जी रायगढ़ से। मैं पढ़ रहा हूँ, आप इसे दोहराइए, ठीक है? وَمِمَّا يُوقِدُونَ नहीं, एक मिनट, ऐसा नहीं चलेगा ना, आप मेरी पहले सुने जो मैं पढ़ रहा हूँ, फिर उसके बाद दोहराइए, ठीक है? مِمَّا يُوقِدُونَ عَلَيْهِ فِي النَّارِ ابْتِغَاءَ حِلْيَةٍ أَوْ مَتَاعٍ زَبَدٌ مِثْلُهُ। अच्छा, शुरू में वमिम्मा है, वाव है, इसको नोट कर लीजिएगा, बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। وعلیکم السلام جی سنائیے سنائیے بسم اللہ الرحمن الرحیم ومما یوقدون علیہ فی النار ابتغاء حلیات حلیتن حلیتن
أو متاع زبد مثله زباد مثلو. جزاک اللہ خیر. ناظرین و سامعین, اس کے ساتھ ہی ہمارے اس پروگرام کا وقت اپنے اختتام کو پہنچا. یہ پروگرام جسے آپ روزانہ علاوہ ہفتے اتوار کے سپہر 4 بجے سے لائیو اور پاکستانی وقت کے مطابق صبح 7 بجے سے ریپیٹ ٹیلی کاسٹ میں دیکھا کرتے ہیں. فیڈ بیک سے ضرور آگاہ کیجیے گا qsas@arqtv.tv اور یوٹیوب پر آپ اسے قرآن سنیے اور سنائیں کے نام سے ضرور سرچ کیجیے. جس تاریخ کا, جس ڈیٹ کا چاہیے سرچ کریں اور اس پروگرام سے مستفید ہوں, صرف خود مستفید نہ بلکہ اوروں کو بھی ترغیب دیجیے. زندگی رہی تو انشاءاللہ کل سیم ٹائم آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے. اس وقت تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. پروگرام قرآن سنیے اور سنائیے کے میزبان محمد سہیل رضا امجدی اور ARYQ TV کی پوری ٹیم کو دیجیے اجازت اس دعا کے ساتھ کہ اللہ رب العالمین آپ کا, ہم سب کا حامی و ناصر رہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.